क्या आप जानते हैं, जब आप छींकते हैं तो आपकी छींक की रफ्तार लगभग 160 किलोमीटर प्रति घंटा होती है। सोचिए, इतनी तेज जैसे कोई कार दौड़ रही हो। है ना चौंकाने वाली बात? और मजेदार बात यह है कि छींकते वक्त आप चाहकर भी अपनी आंखें खुली नहीं रख सकते। कुदरत ने हमारी आंखों की सुरक्षा के लिए ऐसा सिस्टम बना दिया है। वाकई कमाल है। और सबसे हैरान कर देने वाली बात, छींकते ही दिल की धड़कन एक पल को रुक जाती है। हाँ, सच में, ये सुनकर तो दिल ही दहल जाए।